देखो अभी खाएगा मेरे हैंडू से। स्माइल गए वाइटी चिनो खाओ। ये नहीं, ये कैपेचिनो है। तो वाइटी चिनो वो उसके पास फ्रेंड खड़े हुए हैं। देखो सो गया ये, अभी मेरे हैंडू से खा रहा था। सोएगा कैसे? नहीं वो खारिश कर रहा, सॉरी। खारिश कर रहा है वो वाइटी चिनो वो नहीं करता। ये देखो देखो यार कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। ये देखो खाएगा अभी। खाओ खाओ। खाया खाया खाया। खा रहा खा रहा। गुड बेबी, थैंक यू। चलो चलो खाओ खाओ मेरा बिब्बू। ये मेरा बिब्बू है, बिब्बू। वाइट चिनो ना कैपाचिनो, इसका नाम कैप्पू। वाइट चिनो तेरा फ्रेंड है क्या? वाइट चिनो नहीं, कैपाचिनो है मेरा फ्रेंड। वाइट चिनो तो पतलू पतलू है, ये है ना मेरा जो खा रहा है अभी मेरे हैंडू से। मैं वाइट चिनो का फ्रेंड हूँ, तू उसका फ्रेंड है, मैं उसका फ्रेंड हूँ। ये खाएगा भी मेरे हैंडू से। देख मैंने मेहंदी लगाई, तूने नहीं देखा? मैं नहीं लगाता मेहंदू, बच्चे तो लगाते हैं। ये क्या कर रहा था अभी? चलो मैं छोड़ देता हूँ इसको, अभी खाएगा ये अपना खाना खुद ही। यहाँ पे रखा हुआ ना खाना।